दोस्तों आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ कॉन्सोनेंट, जिन्हें कहते हैं हम फोनिक्स। हर अल्फ़ाबेट्स का नाम होता है और उसकी आवाज़ होती है। इन अल्फ़ाबेट्स को मैंने 3 भाग में डिवाइड किया है। जो पहला भाग है कॉन्सोनेंट पार्ट 1, उसमें जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो है बी, डी, एफ, जे, के, एल, एम, एन, पी, आर, एस, टी, वी, एक्स, जेड। सेकंड जो व्यंजन भाग 2 है कॉन्सोनेंट पार्ट 2, उसमें है सी, जी, एच, क्यू, डब्ल्यू, वाई। थर्ड जो है वो है हमारा स्वर, जिन्हें हम वोवेल्स बोलते हैं, ए, ई, आई, ओ, यू। सबसे पहले हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ कॉन्सोनेंट पार्ट 1। इसमें ऐसे लेटर्स के बारे में जानेंगे जिनकी आवाज़ उनके नाम में ही छुपी होती है। बी, बी का जो आवाज़ होती है वो होती है बा। डी, डी का साउंड डा। एफ, एफ का साउंड फा। जे, जे का साउंड जा। के का साउंड का। एल, एल का साउंड ला। एम, एम का साउंड मा। एन, एन का साउंड ना। पी, पी का साउंड पा। आर, आर का साउंड रा। एस, एस का साउंड सा। टी, टी का साउंड टा। वी, वी का साउंड वा। एक्स, एक्स का साउंड एक्स ही होता है। जेड, जेड का साउंड जा। अब हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ कॉन्सोनेंट पार्ट 2। इसमें जो नाम होता है अल्फ़ाबेट्स का और उसकी जो आवाज़ होती है वो सेम नहीं होती है। जैसे सी, सी की जो आवाज़ होती है वो सा नहीं होती है, वो होती है का। सी का। कैट, कैट। ऐसे ही जो हमारा सेकंड लेटर है वो है जी। जी, जी का साउंड ग, जी का साउंड ग होता है, जा नहीं होता है। ग, जी इज फॉर गिफ्ट, ग, ग गिफ्ट। एच, एच, एच का जो साउंड होता है वो होता है हा। एच फॉर हैन, ह, ह, हैन। क्यू इज फॉर क्वीन, क्वा, क्वा क्वीन। W is for wool, wa, wa wool। Y, Y का साउंड होता है या। यस। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे वोवेल्स के साउंड। इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक करना ना भूलें।